नमस्कार, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? खर्राटों की समस्या जिनको होती है उनको तकलीफ़, जिनको नहीं होती है उनको और ज़्यादा तकलीफ़, क्योंकि उनको आपके साथ सोना पड़ता है और रात को उस खर्राटे की वजह से अच्छी नींद नहीं आती है, बहुत ही इरिटेशन हो जाता है। इस खर्राटे को मैनेज कैसे किया जाए, इस खर्राटे को कम कैसे किया जाए? इसका देखा जाए तो बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन नहीं है, या आप कोई मेडिसिन ले लें, वो लेके आपके खर्राटे बंद हो जाए, ऐसा कुछ है नहीं। इसीलिए योगा में बहुत अच्छी प्राणायामा है जिससे आप खर्राटे को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं। आज मैं आपको 2 प्राणायामा सिखाऊंगी और हम लोग साथ में करेंगे, जिससे बहुत अच्छी तरीके से हम खर्राटों को मैनेज करेंगे। सबसे पहले प्राणायामा जो है वो है कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति एक क्रिया भी है जिसमें सांस एक्टिवली या फोर्स के साथ छोड़ा जाता है। ये क्रिया करने के लिए सबसे पहले हम सुखासन में बैठ जाएंगे। अगर आपको फ्लोर पे बैठने की तकलीफ है, अगर आप फ्लोर पे नहीं बैठ सकते तो चेयर पे बैठ के भी आप कर सकते हैं। अपनी फेस को और अपनी बॉडी को कंप्लीटली रिलैक्स रखें। कपालभाति के हर स्ट्रोक में बॉडी अपने आप सांस लेती रहेगी, हमें सिर्फ छोड़ने पे ध्यान देना है। और जब आप सांस छोड़ेंगे पेट अंदर जानी चाहिए। चलिए थोड़ा इजीली इसे समझते हैं। इस प्राणायामा में हवा को बाहर की तरफ फेंकते हैं, जैसे आप कभी नाक साफ करते हैं और आवाज आती है। शुरू में आप स्लो और कम स्ट्रोक प्रैक्टिस करें। प्रेगनेंसी, हार्ट रिलेटेड कोई बीमारी, हाई बीपी और हार्निया जैसे बीमारियों में हम ये प्राणायामा नहीं देते हैं। अगर आपको ये कोई तकलीफ है तो आप इसके बाद वाली प्राणायाम कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में देखें। फर्स्ट राउंड में 50 बार, सेकेंड राउंड में 40 बार, थर्ड राउंड में 30 बार। तो शुरू करते हैं कपालभाति प्राणायाम से। धीरे से एक बार सांस लेंगे और छोड़ेंगे और शुरू करेंगे कपालभाति। पहली राउंड खत्म हो गया है। अभी धीरे से सांस लेंगे और छोड़ेंगे। सेकेंड राउंड। दूसरी राउंड भी खत्म हो गया है। धीरे से सांस लेंगे, छोड़ेंगे। आखिरी राउंड। और धीरे से एक बार फिर सांस लेंगे और एक्सेल और रिलैक्स करेंगे। सेकंड प्राणायामा हर कोई कर सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले हम सांस लेंगे और छोड़ते हुए हम एक आवाज़ निकालेंगे। ये प्राणायामा करने के लिए हम उंगली को कान की कार्टिलेज पे रखेंगे, कान के अंदर नहीं, कार्टिलेज पे रख के हम जब वो उच्चारण करेंगे माकार, इसको आगे पीछे करेंगे।
चलिए शुरू करते हैं भ्रामरी प्राणायाम। हाथ को ऊपर लेके आएंगे और उंगली को कार्टिलेज पर रखते हुए धीरे से सांस लेंगे। और धीरे से हाथ को खोल लें। ये प्राणायाम आप 10 से 15 बार तक कर सकते हैं। तो करते रहिए दोनों प्राणायाम और देखिए आपके खर्राटे की आवाज़ कम हो रही है कि नहीं, और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा चैनल विज़िट करने के लिए, मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आगे और आपको वीडियोज़ मिलते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।